कभी सोचा है हमें जम्हाई क्यों आती है? क्या ये सिर्फ नींद आने का संकेत है या इसके पीछे कोई बड़ा रहस्य छुपा है? वैज्ञानिकों के अनुसार जम्हाई आने का सबसे आम कारण है थकान और नींद। जब हमारा दिमाग थक जाता है तो शरीर खुद को सतर्क करने के लिए जम्हाई लेता है। लेकिन एक और थ्योरी कहता है कि जम्हाई लेने से मस्तिष्क ठंडा होता है, यानी जब दिमाग ज्यादा गर्म हो जाता है तो जम्हाई लेकर उसका तापमान संतुलित किया जाता है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है, जम्हाई सिर्फ इंसानों को ही नहीं बल्कि जानवरों को भी आती है। लेकिन असली रहस्य अभी भी बाकी है। क्या जम्हाई सिर्फ ऑक्सीजन बढ़ाने के लिए होती है या ये दिमाग को फिर से रीसेट करने का कोई छुपा तरीका है? तो अगली बार जब आपको जम्हाई आए, सोचना क्या आपका शरीर थक गया है या आपका दिमाग खुद को फिर से तैयार कर रहा है।